पासवान जी, प्लीज कब तक कॉल। पासवान जी, आप कहाँ पर हैं? आपका मोबाइल में कॉल आ रहा है, आकर अपना फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। पासवान जी, आप कहाँ पर चल गए? आपका मोबाइल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। 1-2 मिनट का टाइम निकालिए, फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए, अन्यथा आपका कॉल कट जाएगा। आप बात भी कर पाइएगा नहीं। फ़ोन उठाइए।